Hello guys and welcome back to the channel. Myself Arjushma Chatterjee and today's video we're going to discuss about the petroleum's, gasoline's uses and natural gas plants. At today's video we're going to end the chapter and next video we're going to discuss the question answer or MCQ part of this coal and petroleum chapter. So last class we have discussed about the petroleum refining and how it's extracted. Now refining the whole. लेकिन refine करके जो constituents मिलता है उनका uses क्या है? मैंने बोला था 200 degree celsius 400 degree celsius and all. Let me show you the diagram. See this picture. See furnace with crude oil or 370 degree celsius 400 degree celsius gasoline diesel fuel. Yes sir. Constituents. So constituents का uses first is LPG a fuel used in home and industry. LPG मतलब जो हमारे घर में जो होता है, जो सिलेंडर में थ्रू आता है, जिससे कुक होता है खाना, वो है LPG. Now petrol as a fuel, petrol तो सबको पता है ऑटोमोबाइल्स में. Kerosene, kerosene in stoves and all. Diesel in trucks and all. तो थोड़ा हाई जो व्हीकल्स है उसमें लगता है. Sometimes in sumo cars also. Lubricating oil for lubrication मतलब lubricate में काम आता है देखना जो garage में होता है. Paraffin wax of making candles, paraffin wax candles के नाम आते bitumen. पहले coal tar से roads बनाया जाता था, अब bitumen से roads बनाया जाता है. These are the constituents and seven constituents and their uses. ये याद रखना बहुत जरूरी है. एग्जाम में दो तीन आए लेकिन आप लोगों को तो साथ पढ़ना हो कौन से दुआ आएगा उर्दू तो हम लोग को नहीं पता पर इन सात में से कोई दुआ आएगा. Now natural gas. There are three types of fossil fuel, coal, petroleum and natural gas. Now coal, petroleum हम लोगों ने डिस्कस कर दिया यूजेस. Now natural gas छोटा सा पार्ट है, ज्यादा पार्ट नहीं है, पर natural gas is another significant of fossil fuel. I have just told that it is really convenient to send it to pipes के through इसको send करना बहुत easy है, ये easy. In our country, natural gas has been found in Tripura, Rajasthan, Maharashtra, Mumbai. Mumbai के पास नहीं, Maharashtra के state में पड़ता है, Mumbai में नहीं होता. सब लोग Maharashtra तो Mumbai समझते हैं. Rajasthan में मिलता है natural gas. And the most important thing, Krishna Godavari Delta. ये तीनों नाम नहीं भी आ सकते, लेकिन in which delta natural gas. Krishna Godavari Delta. This question is really very important. क्योंकि ये मेरे एग्जाम में भी आया था, मेरे ई बुक्स में भी देखा था बहुत जगह. Okay, so let's come to the next part. CNG, compressed natural gas, which is the constituent of natural gas. Now CNG used करना बहुत nowadays in America also in US. नेचुरल गैस का सीएनजी का कार्स बहुत ज्यादा यूज होते हैं क्योंकि ये पॉल्यूशन फ्री है, पॉल्यूशन नहीं होता. पर इन माय कंट्री, इन आवर कंट्री, व्हाट हैपेंस, पेट्रोलियम का, पेट्रोल का कार या डीजल का व्हीकल्स, क्योंकि वो पॉल्यूशन, देखा एग्जॉस्ट जो होता है ना पीछे जो करता है ऐसा तरीके की धुआं निकलता है, एग्जॉस्ट से बहुत पॉल्यूशन होता है. देखा दिल्ली जहाँ थोड़ा सा कमर्शियल एरिया से दिल्ली मुंबई या नॉर्थ, वहाँ पे बहुत ज्यादा पॉल्यूशन है. विलेजेस में ज्यादा नहीं है क्योंकि कार्स है, फैक्ट्रीज एंड एयर इंडस्ट्रीज अप हियर, कार्स ऑफ एंड सोर्स, इसमें पेट्रोल और डीजल लगता है. सीएनजी कार्स इन आवर कंट्री सम कंपनीज हैज सीएनजी कार्स, लाइक होंडा कंपनी है और मारुति सुजुकी, बट दे आर अ बिट कॉस्टली, तो बहुत ज्यादा कॉस्टली होते हैं, 50 लाख के ऊपर बहुत ज्यादा. नाउ सीएनजी जो फैक्ट्रीज में काम आते हैं, ट्रांसपोर्टेड थ्रू पाइप्स आर टर्म्ड एज सीएनजी, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस. Okay, CNG is very important too. Now applications. It is used starting material for manufacturing. Applications. क्या काम आता है? Used as a fuel in the automobiles. Fuel तो हमारे country में नहीं होता वाला. It is used as a starting material for manufacturing chemicals and fertilizers. Fertilizers manufacturing में भी काम आता है. See in the diagram, in picture also you can see इतने बड़े-बड़े silos में CNG produce. CNG इसी से extract होता है. Starting material for manufacture many chemicals and fertilizers. Chemicals and fertilizers CNG se produce hota. Now
let's come to the next part and last part we will discuss the some preventive measures. Now, इतना कुछ कर लिया, फूल क्या है, फूल कहाँ से एक्सट्रैक्ट होता है, कंस्टिट्यूएंट क्या क्या यूज है, क्या क्या है, हम लोगों ने बहुत कुछ पढ़ा है इस चैप्टर में, इस तीनों वीडियोस में, पर हम लोगों ने यूज तो कर लिया फिर, पर मैंने एक चीज बार बार कहा है कि पॉल्यूशन, पॉल्यूशन को फ्री रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए, ड्राइव व्हीकल पर एवरेज एंड कॉन्स्टेंट स्पीड इसको यूज ज्यादा नहीं कर सकते क्योंकि फ्यूल्स है एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेस व्हिच कैन नॉट बी व्हिच कैन बी एग्जॉस्टेड एंड इफ वी डोंट प्रिजर्व इट द फ्यूचर जनरेशन वोंट बी गेटिंग द फ्यूल्स सपोज अगर फ्यूल चला गया इसके फॉर अ सेकंड जस्ट थिंक क्या क्या हो जाएगा कुछ भी वर्क नहीं करेगा कुक नहीं होगा कुछ मैन्युफैक्चर नहीं होगा फर्टिलाइजर नहीं होगा क्रॉप नहीं होगा फूड नहीं होता हम लोग करता हूँ इनडायरेक्टली वी आर सेविंग आवर लाइव्स सो इट शुड सेव आवर स्कूल्स आल्सो ना क्योंकि एग्जॉस्टेबल है मतलब हाँ कोल पेट्रोलियम मैंने जब एग्जाम्पल्स में बोला था हाँ जी ये टाइम लेगा ऐसे ऐसे ह्यूमस से प्रेशर से माइक्रो ऑर्गेनिज्म से आपके नीचे प्रोड्यूस होता है पर वो कब 300 मिलियन साल 300, 100, 200 मिलियन साल के बाद 100-200 करोड़ के बाद करोड़ साल के बाद तो तब तक मतलब समझ लो 100 करोड़ साल मैक्सिमम वन पर्सन वन ह्यूमन बीइंग नीड्स टू 70 इयर्स तब मैं एवरेजली बोल रहा हूँ 100 लेता है 40 मिनट यू नो पर मैं एवरेजली 70 बोल रहा हूँ तो 70 मतलब 300 मिलियन ऑफ इयर्स लगता है समझ लो कितना दिन कितने साल लगते हैं मेरे साथ पीढ़ी भी नहीं देख सकते एक नया फ्यूल जो प्रोड्यूस्ड हो के आया सो इट्स वेरी वेरी मतलब 100 साल भी बोल सकते हैं मतलब नहीं आता 100 साल बाद 300 साल बाद आएगा आप लोग देख सकते हो तो हम लोग का गवर्नमेंट या कोई ऐसे बिल्ड कर सकता है कि हाँ 300 मिलियन साल इससे मैच होगा सच में 300 मिलियन साल वो चीज ही नहीं रहेगा बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट होगा नहीं होता ये water you should save them electricity is also considered safe kar sakte lekin fuel ke market se so char major preventive measures hum log le sakte wo kya kya drive vehicles at average and constant speed ek constant speed mein kabhi 40 mein kabhi 80 mein kabhi 90 mein kabhi 140 mein kabhi 220 mein nahi ek constant speed mein jo matlab long drive mein jab jaate hai ek constant speed mein aata hai like 40 or 50, 60 मतलब एक बार 100 में चला गया तो हाँ जैम से तो फ्लो करना पड़ता है पर किसी किसी को देखना जब जैम हो जाता है ना तो वो अपना चाबी घुमा के गाड़ी बंद कर तो उनका भी फ्यूल बच जाता है उनका भी पैसा बच जाता है फ्यूल के यूज भी वेस्ट नहीं होता सो दिस इज द प्रिवेंटिव मेजर यू शुड टेक टू सेव द बट नॉट नेसेसरी शट डाउन द व्हीकल्स इंजन हाँ जब नेसेसरी है कोई नहीं देखना बात को इस किसी के साथ बात कर रहा है इंजन ऑन करके बात करनी ऑफ कर देना या जैम में रेड सिग्नल में ऑफ कर देना फिर ऑन करके चला देना थोड़ा सा आपका भी पैसा बच गया फ्यूल भी बच गया मेक श्योर प्रेशर इन टायर इज करेक्ट अगर टायर का प्रेशर करेक्ट नहीं है तो वो फ्यूल ज्यादा ले लेगा साइकिल में देखना अगर फुल पावर है ना प्रेशर है ना एयर का तो आप लोग को साइकिल चलाना बहुत ईजी होगा पर अगर टायर की हवा कम है तो बहुत ऐसे टान के चलाना ऐसे फ्यूल को भी ज्यादा फ्यूल वेस्ट करके उसको चलाना तो इसलिए ज्यादा फ्यूल वेस्ट होता है सो मेक श्योर टायर्स आर इन करेक्ट कंडीशन और इसके व्हीकल्स आर इन गुड कंडीशन तो भाई एक साइकिल के एग्जांपल ले लेते हैं साइकिल का एक ये चीज टूटा है वो चीज टूटा है तो क्या उसको व्हीकल में सपोज इंजन का थोड़ा सा पार्ट खराब है एग्जॉस्ट का थोड़ा ज्यादा खराब है क्या होगा अगर ज्यादा फ्यूल लगेगा तो अगर थोड़ा सा वेस्ट भी होगा फ्यूल सपोज फ्यूल टपक रहा है बाहर से पेट्रोल तो वो भी वेस्ट होगा तो दैट्स व्हाई ऑलवेज कीप योर आप लोगों का भी लाइफ रिस्क हो सकता है ना ज्यादा फ्यूल होगा तो इनफ्लेमेबल है वो इनफ्लेमेबल है तो फट भी सकता है कार आपको सो हम लोग बड़ाई कुछ नंबर पाने के लिए नहीं कुछ सीखने के लिए तो जो लोग नहीं जानते कि प्रेशर करेक्ट होता है तो फ्यूल ज्यादा लगता है कि तो ये चीज जानना जरूरी है टू नो अबाउट योर एनवायरनमेंट टू नो अबाउट योरसेल्फ
So I think you have understood the preventive measures. The important thing is this preventive measures for our environment, pollution control. And I think you have understood the whole chapter. If you haven't understood, you just check my channel, look at my channel, all the videos are. So yeah, any doubts from the any chapters, please that in the comment section. I will get the notification. Just don't think itna pehle padha diya ab kaise main. बस लिख देना उस वीडियो के अंदर लिखना मतलब क्रॉप प्रोडक्शन पढ़ा है क्रॉप प्रोडक्शन में लिख देना माइक्रो ऑर्गेनिज्म का मत लिख देना कंफ्यूजन होगा अगर लिख देना मेरे पास नोटिफिकेशन आ जाएगा ओके सो आई थिंक यू हैव एंजॉयड द वीडियो इफ यू हैव प्लीज लाइक एंड जस्ट सब्सक्राइब फॉर दैट योर मोर एंड मोर फ्रेंड्स शुड गेट माय वीडियो एंड शेयर विद योर फ्रेंड्स आल्सो सो दैट योर फ्रेंड्स आल्सो गेट नॉलेज एंड थिंग्स आई कैन शेयर माय नॉलेज विद देम आल्सो सो थैंक यू वेरी मच